और भाई लोग ये लोग नया एक और आ गया मेरा माउस लिया मैंने HP का M129 फ्लिपकार्ट से। खोलवाएं। और ये खोल रहा है, बड़ा ही तगड़ा पैकिंग चल रहा है और इतना तगड़ा कि खुल भी नहीं पा रहा है। ओके, ये है HP का गेमिंग माउस। अंदर एक और पैकेट, इसको जल्दी खोलो स्लाइड मार के। ओह सॉरी, HP का गेमिंग माउस M260 है, M129 नहीं है। वो पहले ऑर्डर मारा था फिर कैंसिल मार दिया। और यहाँ पे लिखा हुआ है हाई एंड ऑप्टिकल इंजन विद प्रिसिशन। इसका दाम है 599। फ्लिपकार्ट में भी 599 है। कुछ ऑफ़र चल ही नहीं रहा था, मतलब क्या बकवास है। चलो जो भी हो, अभी अंदर का माल निकाल लीजिए। हाँ यार, काटो उसको। आजकल एक कैचे कुछ काम के नहीं है जैसे। ये नहीं खुल रहा है इनसे। अबे यार, हाँ और फाड़ी दी। कोई बात नहीं, इसमें डब्बे का क्या करना है। खोलो, अंदर पत्थर ना मिले। और ये है HP का माउस। HP का 3.2 है ये केबल। अरे बड़ा ही मस्त चूहा है। पैटर्न भी है टायर का। ये DPI सेटिंग है। 800 to 6000 तक का है इसका DPI सेटिंग। चलो फिर मिलते हैं कभी।